बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बारिशों की शिद्दत में अचानक मज़ीद इजाफा। आज रात और आने वाले 24 घंटों के दौरान मगरबी सिस्टम से आंधी, तेज़ ठंडी हवाएं, बारिशें, बर्फबारी का इम्कान। कहाँ पर इसके मुतालिक बड़ी अपडेट लेकर हाजिर हूँ। साथ में चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया। नाजरीन, मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर एक नज़र डालते हैं तो कम शिद्दत का मगरबी सिस्टम इस वक्त मुल्क के बालाई इलाकों के ऊपर मौजूद है, जिसकी ज़ेर असरात इस वक्त चित्राल, दीर, दुरुश, सुवात, कालौम, मंदियान, जबकि गिलगित, अस्तोर, स्कर्दू, चिल्लास, नारौन, कागौन, मुजफ्फराबाद में गहरे गहरे बादलों का राज है। चंद मकामात पर हल्की बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का सिलसिला जारी है। आने वाले चंद घंटों के दौरान बारिश की फैलाव में मजीद शिद्दत आएगी और मुख्तलिफ शहरों में बारिश का इम्कान है। आज रात और आने वाले 24 घंटों के दौरान खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान में चित्राल, दीर, सुवात, कालौम, मंदियान, बाबू सरटाप, जबकि गिलगित, अस्तोर, स्कर्दू, चिल्लास, नारौन, कागौन, हज़ारा हुंजा, मुजफ्फराबाद में मौसम अबरालूद रहने के साथ तेज ठंडी हवाएं, हल्की बारिश और पहाड़ों पर हल्की बर्फबारी का इम्कान है। नोट फरमा ले, सिलसिला सिर्फ चंद मकामात पर बारिशें बरसा सकता है। मजीद अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया।